क्या आपको भी लगता है कि जब कोई याद करता है तभी हिचकी आती है? तो तुम बिल्कुल गलत हो। असली खेल तो आपके फेफड़ों के नीचे छुपी इस मसल का है जिसे कहते हैं डायाफ्राम। इसका काम ठीक से सांस को अंदर बाहर करवाना है। पर जब आप ठूस ठूस कर खाना खाते हो या बिना रुके एकदम ठंडा शरबत घटक लेते हो तो ये मसल गुस्सा हो जाती है और पागल की तरह झटके मारने लगती है। जब ये मसल झटका मारती है तो हमारे गले का ढक्कन जिसे एपिग्लोटिस कहते हैं वो बार बार खुलता और बंद होता है और वहीं से आती है ये हिच हिच वाली आवाज। तो अगली बार हिचकी आए तो अपनी जीएफ को नहीं अपने खाने की स्पीड को ब्लेम करना, समझे?